आपके जॉइंट्स मजबूत रहें, आपके जॉइंट्स में जो कट की आवाज़ आ रही है वो नहीं आए और दर्द कम हो जाए, आपकी हड्डियों की स्टिफनेस कम हो जाए, सूजन कम हो जाए, लालपन कम हो जाए। क्या आपको पता है 30 साल की उम्र के बाद हमारी हड्डियां 0.3% हड्डियों की स्ट्रेंथ कम होना स्टार्ट हो जाती है। यानी कि अगर आपकी उम्र 30 साल से कम है तो आपको अपनी हड्डियों पर ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको हड्डियां मजबूत करने के लिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें करनी चाहिए जिससे कि आपकी 30 साल के बाद की उम्र बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और बहुत ही स्ट्रॉन्गेस्ट रहे। तो अगर आप चाहते हैं कि 30 साल के बाद में अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो, हड्डियों से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं हो, तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। साथ ही साथ ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए भी है जिनकी उम्र 30 साल से ज़्यादा है, क्योंकि उनकी हड्डियां कमज़ोर हैं, उनको बहुत ज़्यादा हड्डियों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स रहता है, उनको जोड़ों में दर्द होता है, उनको चलने फिरने पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है, उनको बहुत ज़्यादा जोड़ों में स्टिफनेस, बहुत ज़्यादा इन्फ्लेमेशन की प्रॉब्लम आती है, बार बार उनको जोड़ों से कट की आवाज़ आती है, उनका कार्टिलेज खराब हो रहा है, उनको लगता है थोड़ा बहुत चलेंगे तो उनकी समस्या बढ़ जाएगी, थोड़ी बहुत ठंडी हवा में चले गए या मौसम चेंज होने पर उनकी समस्या बढ़ जाती है। तो ये वीडियो उन सभी के लिए बहुत ही इफेक्टिव है। सो अगर आप भी चाहते हैं आपकी हड्डियां मजबूत रहें, आपकी हड्डियां कमज़ोर नहीं हो, हड्डियों में दर्द, जोड़ों में दर्द, कट की आवाज़ आना, जोड़ों में सूजन होना, कार्टिलेज डैमेज हो रहा है, उसे अगर आप ठीक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। सो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस तरह की इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हमारे इस चैनल पर मिलती रहेगी। तो सबसे पहली चीज दोस्तों, हमारी हड्डियों के लिए जरूरी होता है विटामिन D3। सभी को पता है विटामिन D3 के ज्यादा सोर्सेस नहीं हैं, लेकिन आज इस वीडियो में आप सभी को कुछ ऐसी चीजें बताने वाला हूं, कुछ ऐसे फूड्स बताने वाला हूं जो बिल्कुल ही नेचुरल हैं और आसानी से आपके शरीर के अंदर विटामिन D3 की पूर्ति कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, विटामिन D3 हमारे शरीर के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है और हमारे शरीर में कम से कम 1000 मिलीग्राम विटामिन D3 डेली जाना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो विटामिन D3 के कई सारे सोर्सेस नहीं है, इसलिए मैं आपको 2 सोर्सेस बताऊंगा। सबसे पहला, आपको ग्रीन वेजिटेबल्स सेवन करना चाहिए, फ्रूट्स का सेवन जरूर करना चाहिए। दूसरी चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बिना पैसे की है, सनलाइट। सनलाइट में अगर आप 30 मिनट से लेकर के 45 मिनट तक अगर आप धूप में रहते हैं, सुबह की धूप में रहते हैं, 9 बजे से पहले की धूप में रहते हैं, कि शरीर के अंदर कभी विटामिन D3 की कमी नहीं होगी। हमारी हड्डियों को मजबूत रखने में, हमारी हड्डियों को स्ट्रेंथन करने में विटामिन D3 का बहुत बड़ा रोल होता है। दूसरी चीज दोस्तों जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कैल्शियम। कैल्शियम हमारे शरीर के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आपको शरीर के अंदर कैल्शियम की कमी है, विटामिन D3 की कमी है, आपकी हड्डियां कमजोर हैं, बहुत ज्यादा वीक हैं, चलने फिरने में दर्द होता है, जोड़ों से कट की आवाज आती है, आपको लगता है थोड़ा बहुत चलने पर आपकी समस्या बढ़ जाएगी, जोड़ों में सूजन रहती है, ये मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा फाइटिका ब्रांड का ये फ्लेक्सिमूव टैबलेट्स। इन फ्लेक्सिमूव टैबलेट्स के अंदर कई सारी ऐसी चीजें मिलाई गई हैं जो आपके कार्टिलेज को रिपेयर करने में मदद करती हैं, साथ ही साथ आपके जॉइंट्स को मोबाइलिटी प्रोवाइड कराने में मदद करती हैं, लुब्रिसिटी रखने में मदद करती हैं। आपके जॉइंट्स अगर घिस रहे हैं तो ऐसी कंडीशन में इसको इलास्टिसिटी रहती है, जिसकी मदद से आपके जॉइंट्स आसानी से मूव कर पाते हैं और कट की आवाज नहीं आती है। ये आपकी हड्डियों को स्ट्रेंथन करता है, आपके हड्डियों में घिस रहे कार्टिलेज को मजबूत बनाने में मदद करता है। इसके अंदर ग्लूकोसामाइन मिल जाता है जो आपकी हड्डियों के लिए बहुत ज्यादा, स्पेशली कार्टिलेज के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। इसके अंदर बॉसवेलिया मिल जाता है और इसके अंदर आपको रोजी हिप मिल जाता है। ग्लूकोसामाइन जो होता है ये आपके कार्टिलेज के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है और रोजी हिप एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टी का होता है, जो आपके हड्डियों के अंदर सूजन हो रही है, इन्फ्लेमेशन हो रहा है, उसे कम करने में मदद करता है और ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी प्रॉब्लम से बचाने में, उसके सिम्टम्स को कम करने में मदद करता है। बॉसवेलिया आपके इन्फ्लेमेशन को, आपके हड्डियों से स्टिफनेस को, सूजन को, इन्फ्लेमेशन को कम करने में मदद करता है और ये आपकी हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो अगर आप चाहते हैं आपकी हड्डियां मजबूत रहें, आपकी हड्डियों में कमज़ोरी नहीं आए, आपके जॉइंट्स मजबूत रहें, आपके जॉइंट्स में जो कट की आवाज़ आ रही है वो नहीं आए
और दर्द कम हो जाए, आपकी हड्डियों की स्टिफनेस कम हो जाए, सूजन कम हो जाए, लालपन कम हो जाए, तो ये फाइटिका ब्रांड का फ्लैक्सिम्यूव टैबलेट बहुत ही ज्यादा हेल्प कर सकता है। अगर आप इसे लेना चाहते हैं, इसकी एक टैबलेट सुबह नाश्ते के बाद, एक टैबलेट शाम को खाना खाने के बाद सेवन कर सकते हैं। अगर इसके अच्छे रिजल्ट्स आपको पाना है तो 2 से 3 महीने तक इसका जरूर उपयोग करिएगा, बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हैं, इसकी लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ है, जहां से आप इजीली इसे ई-कॉमर्स वेबसाइट की मदद से बाय कर सकते हैं। अगर कैल्शियम की कमी शरीर के अंदर होती है तो कई सारी बीमारियां आपको होने की संभावना बढ़ जाती है। तो कैल्शियम के लिए आप कई सारी चीजें ले सकते हैं, जैसे चना ले सकते हैं, दालें ले सकते हैं, नट्स ले सकते हैं, रागी ले सकते हैं। साथ ही साथ ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स का जरूर सेवन करना चाहिए और आपको दूध या दूध से बनी हुई चीजें जरूर सेवन कीजिए। आपको कैल्शियम, विटामिन D3 की कमी कभी नहीं होगी। इसके अलावा दोस्तों, हमारी लाइफ स्टाइल ऐसी है कि हम इन सभी चीज़ों पर फोकस ही नहीं कर रहे हैं। हम बाहर की चीज़ें, डीप फ्राइड चीज़ें, फास्ट फूड ज़्यादा खा रहे हैं, जिनकी वजह से शरीर के अंदर कैल्शियम, विटामिन D3, प्रोटीन्स की कमी हो रही है, लेकिन फैट हमारा बढ़ता जा रहा है और उसकी वजह से हमें कई सारी बीमारियां डेवलप हो रही है। हम बात कर रहे थे थर्ड पॉइंट के बारे में, जो है प्रोटीन। प्रोटीन हमारी मसल्स के लिए, इवन हमारी हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन एक मिथ, सबसे कॉमन एक मिथ जो है, आपको बताया जाता है कि प्रोटीन केवल हमारी मसल्स के लिए होता है। मसल्स के लिए तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता ही है, लेकिन आपकी हड्डियों के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आपको हड्डियां मजबूत रखनी है तो आपको प्रोटीन का जरूर सेवन करना चाहिए। प्रोटीन के कई सारे सोर्सेस हैं। अंकुरित दालें आप ले सकते हैं, ड्राई प्रोडक्ट्स ले सकते हैं, डेयरी प्रोडक्ट्स ले सकते हैं, सोया प्रोडक्ट्स ले सकते हैं, एग्स ले सकते हैं और कई सारी चीजें जो आपको प्रोटीन प्रोवाइड करा सकती हैं, आपके शरीर के अंदर प्रोटीन कम नहीं होने देंगे। इसके अलावा फोर्थ पॉइंट दोस्तों, आपको ध्यान रखना है फिजिकल एक्टिविटी का। अगर आपको फिजिकल एक्टिविटी करने की आदत नहीं है या फिर आपका काम सिटिंग का है, आप एक जगह बैठे रहते हैं लेकिन आप फिजिकल एक्टिविटी बिल्कुल भी नहीं करते हैं, तो आपकी हड्डियां कमजोर हो जाएंगी। आपको अपनी हड्डियों को भूख लगाना स्टार्ट करना होगा। जैसे आपको भूख लगती है, उसी प्रकार से आपकी हड्डियों को भी भूख लगना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आपकी हड्डियों को भूख नहीं लग रही है तो आप समझ जाइए आपकी हड्डियां कमजोर हो रही हैं, आपके जॉइंट्स कमजोर हो जाएंगे, आपकी हड्डियां वीक हो जाएंगी, आपकी हड्डियों में दर्द होना स्टार्ट हो जाएगा, जॉइंट्स पेन हो जाएगा, ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी प्रॉब्लम हो जाएगी, ऑस्टियोपोरोसिस जैसी प्रॉब्लम हो जाएगी और कई ऐसी अनगिनत बीमारियां जो आपको ऐसी प्रॉब्लम्स के सामना करना पड़ सकता है जिन्हें आप दवाइयों से भी ठीक नहीं कर पाएंगे। तो अगर आपको हड्डियां ठीक करनी है तो फिजिकल एक्टिविटी करना बहुत ज्यादा जरूरी है। जब हड्डियों को भूख लगेगी तो इसके अंदर आपके कैल्शियम जाएंगे, विटामिन D3 जाएंगे, प्रोटीन्स जाएंगे, विटामिन्स जाएंगे, बहुत सारी ऐसी चीजें जाएंगी जो आपकी हड्डियों को मजबूत करने के लिए जरूरी होती हैं। ये सभी चारों पॉइंट्स आपको जरूर ध्यान रखने चाहिए अगर आपको हड्डियां मजबूत बनानी है, हड्डियां बहुत स्ट्रांग हो, आपकी 30 साल के बाद की उम्र जो है बढ़िया रहे, तो आपको ये सभी 4 पॉइंट्स का ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। ऐसी कौन सी चीजें हैं जो आपके शरीर के अंदर कैल्शियम की कमी को कर सकती हैं या विटामिन D3 की कैल्शियम को कमी कर सकती हैं? सबसे पहला, अगर आप ज्यादा अल्कोहल का सेवन करते हैं हो जाए तो आपकी हड्डियां कमजोर होना स्टार्ट हो जाएंगी। स्मोकिंग करना, स्टेरॉइड टैबलेट्स लेना, सोडा लेना, ज्यादा मात्रा में कैफीन लेना और मिर्गी की दवाइयां लेना, अगर आप इन सभी चीजों का सेवन कर रहे हैं तो आपकी हड्डियां कमजोर होना स्टार्ट हो जाएंगी, आपके शरीर के अंदर कैल्शियम की कमी होना स्टार्ट हो जाएगी। तो अगर आप चाहते हैं आपकी हड्डियां मजबूत रहें, आपकी हड्डियां वीक नहीं हो, जोड़ों में दर्द नहीं हो, प्रॉब्लम्स ये सभी नहीं आए, आपकी हड्डियां, आपकी रीढ़ की हड्डी टेढ़ी नहीं हो, मल्टीपल फ्रैक्चर्स की प्रॉब्लम नहीं हो, तो आपको ये सभी चीज़ों का ध्यान जरूर रखिएगा। आपको ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल और बहुत ही इफेक्टिव चीज़ें मैंने आप सभी को बताई हैं। ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा? मुझे आशा है ये वीडियो से आप बहुत सारी हेल्प आपको मिलेगी और बहुत कुछ जानकारियाँ आप सीखने को मिलेंगी। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आप ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। मैं फिर मिलता हूँ इसी तरह किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुश रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे।